जब ब्रह्मांड की सीमाएं डगमगाने लगी, जब पापों का भार धरती को झुलसाने लगा, तब शिव मौन होकर ध्यान में लीन हो गए। उनकी आंखें बंद थी, पर भीतर एक अग्नि जाग रही थी। वो अग्नि जो युगों से प्रतीक्षा कर रही थी अपने समय की। चारों ओर सन्नाटा था, देवता भयभीत थे, ऋषि स्तब्ध थे। और तभी वो क्षण आया जब उनके मस्तक के मध्य से खुला तीसरा नेत्र। कोई गर्जना नहीं हुई, पर ध्वनि फिर भी गूंजी। कोई आग नहीं जली, पर ब्रह्मांड जल उठा। समय ने पहली बार अपने स्वामी को पहचान लिया। वही क्षण था जब त्रिनेत्र से निकला समय का संहार। उस अग्नि में केवल वस्त्र नहीं जले, उसमें अभिमान जला, पाप जले, अधर्म की जड़ें राख बन गईं। जिस काल से सब डरते थे वो स्वयं भय से कांप उठा। महाकाल की दृष्टि में न कोई क्रोध था, न द्वेष, बस सत्य की ज्वाला थी जो अस्त्य को मिटाने आई थी। संसार ने पहली बार देखा कि मौन में भी प्रलय छिपा होता है। उनकी तीसरी आंख खुली नहीं थी किसी को दंड देने के लिए, बल्कि सृष्टि को फिर से निर्मल बनाने के लिए। उस प्रकाश में झिलमिलाते हुए हर कण में हर हर महादेव की गूंज समाई थी। त्रिनेत्र की ज्वाला ने दिशा दिशा में अग्नि फैला दी। आकाश रो पड़ा, पृथ्वी थर्राने लगी और समुद्र भी मौन हो गए। पर उस भस्म में भी सौंदर्य था, क्योंकि हर विनाश में सृजन का बीज होता है। महाकाल ने अपनी दृष्टि से पाप मिटाया और उसी राख से नया जीवन बो दिया। उन्होंने साबित किया कि संहार ही पुनर्जन्म की पहली सीढ़ी है। जहां उनका नेत्र पड़ जाए वहां समय ठहर जाता है। वो नेत्र कोई साधारण ज्योति नहीं, बल्कि ब्रह्म का दर्पण है, जहां सत्य स्वयं को देखता है। उनकी भस्म लिप्त दे उस प्रकाश में, पर है कि जैसे स्वयं ब्रह्मांड उनके अंगों से निकल रहा हो। डमरू की हल्की ध्वनि उनके मौन के बीच कंपन कर रही थी। वो बोले नहीं, पर हर दिशा ने उन्हें सुना। उनकी दृष्टि में कोई दंड नहीं था, बस न्याय था। हर पापी के मन में भय नहीं, बल्कि पछतावा जागा। वो क्षमा का भी रूप है और काल का भी स्वामी। उनका हर मौन आदेश, हर दृष्टि, हर स्पंदन जग के लिए एक संदेश है कि सत्य भस्म नहीं होता, केवल असत्य जलता है। त्रिनेत्र की अग्नि अब भी ज्वलित है, पर वह किसी को जलाने नहीं, बल्कि जगाने के लिए है। हर साधक के ध्यान में वो ज्वाला जलती है जो अंधकार को दूर करती है। शिव का ये रूप भयानक नहीं, बल्कि असीम है। वो जो भीतर सोया हुआ सत्य है, वही त्रिनेत्र की अन्नी से जागता है। ये नेत्र केवल प्रलय नहीं, बल्कि आत्मज्ञान की चाबी है। जब मनुष्य स्वयं को पहचान लेता है, तभी उसे महाकाल की दृष्टि का अर्थ समझ आता है कि न जीवन स्थायी है, न मृत्यु भय है, सब कुछ उनका ही खेल है। हर साधक जब ध्यान में प्रवेश करता है, तो उसकी आत्मा उस तीसरे नेत्र की अग्नि ने तपती है। वहां शब्द नहीं, विचार नहीं, केवल मौन है। और उस मौन में एक आवाज उठती है, मैं ही तू हूँ, तू ही मैं। यही वह बोध है जो मृत्यु को समाप्त कर देता है। महाकाल की कृपा वही पा सकता है जो स्वयं को भस्म कर दे। अहंकार, भय, इच्छा, मोह सब जला दे। क्योंकि जब कुछ शेष नहीं रहता, तब शिव प्रकट होते हैं। और जब शिव प्रकट होते हैं, तब ब्रह्मांड रुक जाता है। त्रिनेत्र से निकला समय का संहार, केवल एक घटना नहीं, यह हर आत्मा के भीतर होने वाला परिवर्तन है। जब भीतर का अंधकार टूटता है, जब ज्ञान की अग्नि जलती
अंश बंदा होता है। रात के अंधकार में जब सब दिशाएं मौन हो जाती है, जब जीवन की आखिरी सांस भी डर से थर्राती है, तब वह आता है जटाओं में गंगा, मस्तक पर चंद्र और नेत्रों में अनंत का तेज लिए। उसकी उपस्थिति से मृत्यु स्वयं अपने अस्तित्व पर प्रश्न करने लगती है। ये वही महाकाल है जिनके चरणों में काल भी शरण मांगता है। वे न समय के भीतर है न उसके पार, वे स्वयं समय है। जब वो प्रकट होते हैं तो मृत्यु भी कहती है, ही प्रभु मैं आपकी छाया मात्र हूं। उसकी आंखों में करुणा भी है और विनाश भी। एक दृष्टि में जीवन खिल उठता है और दूसरी में ब्रह्मांड राख हो जाता है। परंतु उसका हर कार्य नियम के परे नहीं। वो न्याय की अग्नि है जो केवल अधर्म को भस्म करती है। जिसने उन्हें एक बार भी ध्यान में देखा वह जानता है कि शिव का मौन ही सृष्टि का सबसे बड़ा मंत्र है। वह मंत्र जो मृत्यु को रोक नहीं सकता पर उसे अर्थ दे देता है। क्योंकि जो मृत्यु को समझ ले वही जीवन को जीला, उसी प्रकार कर नई शुरुआत देता है। वो शिव हैं जिनके हृदय में करुणा का सागर है, पर बाहर से वे अडिग पर्वत समान है। उन्होंने विष पिया ताकि जग जीवित रहे। उन्होंने समय को बांधा ताकि धर्म स्थिर रहे। जब मृत्यु स्वयं भ्रमित होती है कि किसे ले जाए और किसे छोड़े, तब महाकाल कहते हैं जिसे मेरे नाम का समर है, उसे तू छू भी नहीं सकती। और सच में जिसने हर हर महादेव का उच्चारण किया उसकी आत्मा कभी नहीं मरती। महाकाल के चरणों में जो भय जाता है वह अमृतवता लेता है। उनकी भस्म में शांति है, उनके डमरू में ब्रह्म खिलवनी है, रूम की खुनी है और उनकी जगहों में समय बहता है। जब वो प्रलय नृत्य करते हैं तब मृत्यु भी ताल भूल जाती है।
संसार के सारे अंत उनकी इच्छा से ही शुरू होते हैं। जो उनसे डरता है वह स्वयं को नहीं जानता, जो उनसे प्रेम करता है वह काल से भी आगे निकल जाता है। क्योंकि शिव केवल देव नहीं, वो सत्य हैं जो मृत्यु के पार खड़ा है। और जब कोई साधक उस सत्य को अपने भीतर पा लेता है तो मृत्यु उसके लिए उत्सव बन जाती है। तब उसे अंत नहीं दिखता, केवल एक नया आरंभ दिखता है। महाकाल के स्वरूप में विलीन होकर मृत्यु अब भय नहीं रहती, बल्कि मिलन बन जाती है। वही मिलन जो आत्मा और परमात्मा का अंतिम संवाद है। तब जीवन का हर क्षण हर हर महादेव की प्रतिध्वनि बन जाता है। क्योंकि सच यही है, जिसे देख मृत्यु भी कांप उठे, वही है महाकाल। अविनाशी तू अनंत तेरा राज, कैलाश के शिखर पर जहां शब्द भी मौन हो जाते हैं, वहां एक अस्तित्व है जो न प्रारंभ है न अंत। वो नहीं जन्मा न मिटा, क्योंकि वो स्वयं काल से परे है। वो है महाकाल, जिसके चरणों में अनंत काल झुकता है, जिसकी दृष्टि में सृष्टि हर पल नया आकार लेती है। आज उसी अविनाशी की स्तुति है, जिसका राज हर दिशा में व्याप्त है और जिसका नाम हर हर महादेव बनकर अमर हो गया है। अविनाशी तू अनंत तेरा राज, अविनाशी तू अनंत तेरा राज। तेरे नाम से थमता है काल का आज, तेरी जओं में गंगा बही, तेरे नेत्रों से प्रलय सही, फिर भी तेरी मुस्कान में बस शांति का साज। तेरा मौन ही मंत्र, तेरी दृष्टि वचन, तेरे चरणों में टिके ब्रह्म के कण। तेरा हर अंशवत का अर्थ है, तेरी ध्वनि में सृष्टि का गर्भ है और तेरी सांसों में बस जीवन का स्पंदन। कैलाश की चोटी भी तेरे ध्यान में झुके, अर्धनारीश्वर रूप में सृष्टि तेरे संग रुकी। तू सृष्टि का प्रारंभ, तू उसका अंत, हर युग में तेरा ही नाम बने संत। तू ही अग्नि, तू ही शीतलता के मुकुट के अधिपति। तेरी भस्म में लिपटा अमृतत्व का ज्ञान, तेरी दिशाओं में बहता काल का गान। तेरे त्रिशूल से नपे ब्रह्मांड कल, तेरे डमरू से निकले वेदों के कल, तेरी हंसी में छिपा जीवन का विधान। कितने युग बीते, कितनी बार सृष्टि गिरी, पर तेरे नाम से हर बार नई सुबह निकली। तू अमर है, तू आधार है, इस जगह तेरे बिना ब्रह्मांड अधूरा रहेगा। अविनाशी तू और अनंत तेरा राज रहेगा। जब भी मन थकता है मैं तेरे चरणों में विश्राम पाता हूँ, तेरे भस्म में लिपट कर मैं भस्म
जब अंधकार घना हो जाता है, जब समय का अंत भी मौन हो जाता है, तब उस शून्य में एक ज्योति झिलमिलाती है। वो महाकाल का प्रकाश है, वो जो ना आंखों से देखा जा सके, न शब्दों में कहा जा सके, वो जो हर दिशा में वक्त है, हर आत्मा के भीतर छिपा है। कपाल में बसा है ब्रह्म का दीप, जिसे जलता जग का हर सुघर रूप। वो तेज जो न सूर्य से मिले, न अग्नि से, न किसी धूप से, वो तो स्वयं महाकाल का रूप। जयों में समय की धार बहे, नेत्रों में अग्नि पर हृदय सहे, विनाश में भी करुणा का भाव, प्रलय में भी जीवन का प्रभाव। यही है महाकाल का सदार है। भस्म लिपटे तन पर ब्रह्म का श्रृंगार, हर कण में बसा है उनका संसार। त्रिशूल की नोक पे युगों की गाथा, डमरू की खोनी में जन्म की परिभाषा, और माथे पर लिखा सृष्टि का विस्तार। जिसे दुनिया अंत कहे वो आरंभ करे, जिसे लोग मृत्यु माने वो जीवन भरे। महाकाल की दृष्टि में कोई अंत नहीं, हर मृत्यु के बाद एक गीत सही। कपाल से जो झलके वही सत्य खरे। तू मौन में बोले शब्दों से परे, तेरी नजर में ब्रह्म के घेरे। जो तुझे देखे वो स्वयं खो जाए, तेरे ध्यान में आत्मा समझ आए। तू ही साक्षात सत्य, तू ही सवेरे। तेरे माथे की भस्म में इतिहास लिखा, हर लकीर में काल का विश्वास लिखा। तेरे मौन में गूंजे ओंकार, तेरी आंखों में अनंत पार। तेरे ध्यान में सृष्टि का सार लिखा। कैलाश की चोटी झुकी तेरे चरण, गंगाधर रूप में तू ही कारण। तेरी जबान से ज्ञान झरे, तेरे नाम से पाप सारे मरे। तू ही युगों का परम शरण, तू प्रकाश भी तू ही अंधकार। तेरे बिना अधूरा हर आकार। ब्रह्म तू शक्ति, तू विनाश, तू हर दिशा में तेरा वास। तू तेरे कपाल में समाया संसार। भक्त जब तेरे नाम का ध्यान करे, तो आत्मा स्वयं शिव समान बने। तेरी ज्योति में मिट जाए भय, तेरे नाम से भर जाए नए। महाकाल का जातो समय ठहर जाए। कपाल में नहीं, अब मेरे मन में वो प्रकाश जल उठा है। जो पहले अंधकार था, अब वही शांति बन गया। तेरे नाम से ही जीवन अर्थ पा गया। तेरी ज्योति में सब कुछ विलीन। महाकाल तू ही ब्रह्म का साक्षात प्रकाश है। हर हर महादेव। महाकाल बोले मौन में प्रलय, जब धर्म आकाश तक भर जाता है। जब मनुष्य स्वयं को ईश्वर समझने लगता है, तब कोई वाणी नहीं गूंजती, कोई शब्द नहीं निकलते, केवल मौन होता है। और उस मौन में बोलते हैं महाकाल। उनकी दृष्टि प्रलय का आदेश देती है और समय स्वयं रुक जाता है। बोले मौन में प्रलय, शब्द बिना ही जग हो गया क्षय। तेरे नेत्रों की ज्वाला उठी धरती, आकाश गगन सब सिमटी, और अस्तित्व ने ली तेरी शरण। तेरी चुप्पी में है ब्रह्म की पुकार, तेरी दृष्टि में संहार का सार। ना तू क्रोध करे ना वचन कहे, पर एक क्षण में जग प्रलय सहे। तेरे मौन में छिपा अघोर का प्यार। जब डमरू ना बोले ना गूंजे घाट, फिर भी समय सुन ले तेरी बात। तेरी सांसों से उठे तूफान, तेरे ध्यान से बने विधान, और मिट जाए हर भ्रम का साधर। मौन नहीं, तेरे मौन नहीं स्वयं एक मंत्र है।
जिससे चल रहा सारा यंत्र है, वो मंत्र जो सृष्टि को थामे। हर जीव के भीतर नामे, तेरा नाम ही प्रलय का केंद्र है। कपाल से झलके अग्नि की धार, हर युग को दे नई पुकार। तेरी दृष्टि जब भूमि पे गिरे, हर अधर्म उसी क्षण मरे और धर्म फिर ले नया अवतार। तू बोले नहीं पर ब्रह्म सुने, तेरी आज्ञा से लोक बने। तेरे मौन में जो ध्यान धरे, वो जन्म मरण से परे ठहरे। उसके प्राणों में शिव जगे। तेरी तंद्रा में काल सो जाए, तेरे संकेत पे जग खो जाए। तेरा मौन ही शास्त्र बने, तेरे भाव ही अस्त्र बने, और अंधकार भी तेरी रोशनी पाए। तेरे नाम से मृत्यु भी डरे, तेरे नेत्रों से समय भी मरे। तू बोले नहीं भय जग सुने, तेरे मौन से दिशा चुने। तू ही अंत, तू ही सवेरे। जब साधक तेरे मौन को जाने, तो प्रलय भी उसे पहचाने। वो स्थिर रहे जग बह जाए, वो श्वास में तेरा नाम गुनगुनाए। हर हर महादेव उसकी ध्वनि बन जाए। मौन वही तेरी वाणी है, जहाँ शब्द समाप्त हो वहाँ तू शुरू होता है। तेरे मौन ने प्रलय रचा और उसी मौन ने सृष्टि को जन्म दिया। हे महाकाल, तेरे आदेश बिना एक पत्ता भी नहीं हिलता। तू बोले या न बोले, तेरी मौन ध्वनि ही ब्रह्म का स्वर है। हर हर महादेव।